હેલો વિદ્યાર્થી મિત્રો એજ્યુકે ચેનલમાં આપનું સ્વાગત છે આજે આપણે શીખીશું ધોરણ આઠની હિન્દી વિષયની સ્વાધ્ય પોથી પાઠ પાંચ સવાલ બાલમન કે જવાબ ડોક્ટર કલામ કે પાઠ પાંચના સ્વાધ્યન પોથીના તમામ પ્રશ્નોના જવાબની અહીં આપણે સમજ મેળવીશું આ વિડીયોનો હેતુ વિદ્યાર્થીઓ માત્ર સરળતાથી સમજીને લખી શકે તે માટેનો છે તેથી વિદ્યાર્થી મિત્રો દરેક પ્રશ્નોના જવાબ વિડીયોમાંથી જોઈને લખવાને બદલે તમારા વિચારો મુજબ જવાબ લખવા પણ જરૂરી છે तो चालू सीखिए पाठ पांच सवाल बालमन के जवाब डॉक्टर कलाम के अं प्रश्न नंबर एक प्रश्नों के उत्तर संक्षिप्त ने लिखिए सवाल नंबर एक डॉक्टर कलाम की बचपन की किसी घटना का वर्णन लिखिए जवाब में लिखी सके कलाम जब पांचवी कक्षा में थे उनके शिक्षक श्री शिव सुब्रमण्य अय्यर विद्यार्थियों को बता रहे थे कि कोई पक्षी कैसे उड़ता है वे विद्यार्थियों को रामेश्वर के समुद्र तट पर ले गए और वहां उन्होंने विद्यार्थियों को उड़ने की प्रक्रिया का जीवंत उदाहरण बताया डॉक्टर कलाम पर इस घटना का गहरा असर पड़ा इससे उन्हें विज्ञान पढ़ने की प्रेरणा मिली सवाल नंबर बे डॉक्टर कलाम ने साहस की क्या परिभाषा बताई जवाब थे डॉक्टर कलाम की दृष्टि में अपनी जान की परवाह किए बिना दूसरों को संकट से बचाना ही साहस है सवाल नंबर त्रन भारत विकसित राष्ट्र है या विकासशील स्पष्ट कीजिए जवाबदशे भारत विकासशील देश है और इसके अलावा भारत की बड़ संख्या के कारण और बेरोजगारी होने के कारण भारत विकासशील देश है भारत की अर्थव्यवस्था मुख्यतः कृषि पर ही आधारित रही है देश की अर्थव्यवस्थाओं को कृषि से हटकर उद्योग आधारित होने की जरूरत है क्योंकि कृषि सिंचाई के लिए मानसून पर निर्भर रहती है जो खुद बहुत अनिश्चित है इस कारणों की वजह से भारत विकासशील देश है सवाल नंबर चार हमारी राष्ट्रीय शक्ति कौन सी है कैसे जवाब भारत की जनसंख्या एक अरब से अधिक है इसमें करोड़ लोग 25 साल से कम आयु के हैं हमारी राष्ट्रीय शक्ति है। सवाल नंबर पांच भारत देश की सबसे बड़ी चुनौती कौन सी है क्यों जवाब थे भारत को सन 2020 तक एक विकसित राष्ट्र के रूप में परिवर्तित करना और देश के एक अरब से अधिक नागरिकों के चेहरे पर मुस्कान देखना ए सबसे बड़ी चुनौती है त्यार प्रश्न नंबर एक ब प्रश्नों के उत्तर लिखिए सवाल नंबर एक डॉक्टर कलाम को विज्ञान पढ़ने की प्रेरणा किससे और कैसे मिली जवाब थे कलाम जब पांचवी कक्षा में थे तब उनके शिक्षक श्री शिव सुब्रमण्य अय्यर विद्यार्थियों को बता रहे थे कि कोई पक्षी कैसे उड़ता है वे विद्यार्थियों को रामेश्वरम के समुद्र तट पर ले गए और वहां उन्होंने विद्यार्थियों को उड़ने की क्रिया का जीवंत उदाहरण बताया डॉक्टर कलाम पर इस घटना का गहरा असर पड़ा इससे उसे विज्ञान पढ़ने की प्रेरणा मिली इस प्रकार उन्होंने शिक्षक श्री शिव सुब्रमण्य अय्यर से इस घटना से विज्ञान पढ़ने की प्रेरणा मिली बाद सवाल नंबर बे डॉक्टर कलाम ने मातृभाषा का क्या महत्व समझाया जवाब था शे डॉक्टर कलाम ने माध्यमिक शिक्षा की पढ़ाई मातृभाषा में ही की थी कॉलेज और आगे की शिक्षा में उनकी पढ़ाई का माध्यम अंग्रेजी भाषा थी कलाम के विचार से कॉलेज की पढ़ाई भी मातृभाषा के माध्यम से होनी चाहिए इसका कारण यह है कि विद्यार्थी अपनी मातृभाषा में ही सोचता है इसीलिए मातृभाषा में ही अपनी बात आसानी से प्रकट कर सकता है फिर भी विश्व के दूसरे देशों से संपर्क कायम करने के लिए वे अंग्रेजी का ज्ञान आवश्यक मानते हैं सवाल नंबर त्रण लक्ष्य प्राप्त करने के लिए हमें क्या क्या करना चाहिए जवाब थे आज हमारे देश में डॉक्टरों और इंजीनियरों की कमी नहीं है कमी है अच्छे वैज्ञानिकों की इसीलिए एक महान वैज्ञानिक बनकर देश का नाम रोशन करना यही मेरे जीवन का लक्ष्य है इसे पाने के लिए मैं अपने पाठ्यक्रम की विज्ञान की पुस्तकें बड़े ध्यान से पढ़ता हूँ विज्ञान की अन्य पुस्तकें भी स्कूल पुस्तकालय से लेकर पढ़ता हूँ मैं वैज्ञानिकों के जीवन पर लिखी पुस्तकें भी पढ़ता हूँ घर में छोटे छोटे प्रयोग भी करता हूँ सवाल नंबर चार सेना में महिलाओं की बराबरी और शिक्षित नेता पर अपने विचार लिखिए जवाब थे सशस्त्र सेनाओं में नियुक्त किए गए पुरुष और महिला के आधार पर कोई भेदभाव नहीं होना चाहिए तीनों सेनाओं में पर्याप्त महिला अधिकारी नियुक्त है राष्ट्रीय रक्षा क्षमताओं में वृद्धि के लिए महिलाएं उच्च स्तरीय सामरिक सेना बहुगुणक उपकरणों पर कार्य करके भी अपना सहयोग दे सकती है इस प्रकार सेना में महिला की बराबरी होनी चाहिए वर्तमान राजनीतिज्ञों को अपने कठिन परिश्रम उत्कृष्टता और पारदर्शी कार्यों से मार्गदर्शन लेना चाहिए साथ ही गरीबी रेखा के नीचे रह रहे लगभग 26 करोड़ भारतीयों के उत्थान के लिए भी कार्य करना होगा सवाल नंबर पांच पढ़ने के बजाय देखा हुआ ज्यादा याद रहता है क्यों देखे हुए दृश्य का चित्र ज्यों का त्यों मस्तिष्क में अंकित हो जाता है लेकिन पढ़ने से केवल मन में काल्पनिक चित्र बनता है कल्पना में वह सच्चाई नहीं होती जो हमारे यथार्थ में होता है अतः पढ़े हुए से ज्यादा देखा हुआ बहुत ही अच्छे से याद होता है प्रश्न नंबर बे निम्नलिखित शब्दों का अर्थ देकर वाक्य में प्रयोग कीजिए अहला शब्द नो अर्थ लिखवा है और पची वाक्य बनावाना है एक अड़चन अर्थ अटकाव वाक्य बना सक सक्सेनारजी हमेशा मेरे काम में अटकाव डालते हैं आपदा, तो मुसीबत वाक्य बनाई शक अपनी जीत की परवाह किए बिना दूसरों को मुसीबत से बचाना ही साहस है तरण प्रवासी तो मुसाफिर वाक्य बनाई शकाय कल बस स्टेशन पर बहुत सारे मुसाफिर थे मैं अनावेलू वाक्य बनाव जरूरी नहीं ते तमने मनगमतु वाक्य बनाई सको चार प्रयास तो प्रयत्न वाक्य बना शक हमेशा अपने काम में प्रयत्न करते रहना चाहिए पांच उत्थान अर्थ विकासशील वाक्य बनाई शक एक विकासशील देश है ऋण तो कर्ज वाक्य बनाई शक राम ने इतना कर्ज किया है कि वो चुका नहीं पा रहा प्रश्न नंबर बे ब निम्नलिखित शब्द समूह के लिए उचित शब्द में अहस शब्द आप शब्द समूह शब्द लखवाना तो है एक मां की भाषा से संबंधित तो मातृभाषा बे राष्ट्र से संबंधित राष्ट्रीय त्रण भारत से संबंधित भारतीय चार राजनीति करने वाला तो राजनीतिज्ञ पाँच शिल्प आधारित काम करने वाला दस्तकार छ दूर तक देखने वाला दूरदर्शी सात जिसकी आरपार देखा जा सके पारदर्शक आठ समर या युद्ध से संबंधित और सामरिक आ रीते लिखी सकीये त्यार प्रश्न नंबर त्रन अ हमारे राष्ट्र के विकास के लिए इनका योगदान लिखिए एक किसान राष्ट्रना योगदान में तमनु शु महत्व है तखवा है वे भारत के देश के रीढ़ की हड्डी के समान है खाद्य फसलों और तिलहन का उत्पादन करते हैं वे वाणिज्यिक फसलों के उत्पादक है वे हमारे उद्योगों के लिए कुछ कच्चे माल का उत्पादन करते हैं इसीलिए वे हमारे राष्ट्र के जीवन रक्त है बै मजदूर एक मजदूर देश के निर्माण में बहुमूल्य भूमिका निभाता है और उसका देश के विकास में अहम योगदान होता है किसी भी समाज देश संस्था और उद्योग में काम करने वाले श्रमिकों की अहम भूमिका होती है मजदूरों के बिना किसी भी औद्योगिक ढांचे के खड़े होने की कल्पना नहीं की जा सकती इसीलिए श्रमिकों का समाज में अपना ही एक स्थान है त्रौ सैनिक सीमा पर लड़ते वक्त उन्होंने अपने परिवारों के बारे में एक बार भी नहीं सोचा और हंसते हंसते अपने प्राणों को देश के ऊपर नोच्छावर कर दिया शहीदों के परिवारों में इसके बाद भी देश प्रेम का जज्बा कम नहीं हुआ शहीदी के बाद चाहे सैनिक का पुत्र हो या भाई हर किसी के दिल में बस एक ही इच्छा है सेना में भर्ती होकर देश की सेवा करना चार शिक्षक राष्ट्रीय एकता और अखंडता को बनाए रखना आज की आवश्यकता बन गई है हमारे शिक्षक वर्ग समाज नेताओं व राजनेताओं को इसमें पूर्ण योगदान देना चाहिए और संकीर्णता की भावना को त्याग कर देना चाहिए तभी देश की अखंडता व एकता बनी रहेगी और खतरा दूर किया जा सकता है क्योंकि आज संपूर्ण विश्व राष्ट्रीयता की भावना से प्रेरित है पांच महिलाएं वर्तमान में महिलाएं समाज सेवा राष्ट्र निर्माण और राष्ट्र उत्थान के अनेक कार्यों में लगी है महिलाओं ने अपनी कर्तव्य परायणता से यह सिद्ध किया है कि वे किसी भी स्तर पर पुरुषों से कम नहीं है बल्कि उन्होंने तो राष्ट्र निर्माण में अपनी श्रेष्ठता ही प्रदर्शित की है प्रश्न नंबर त्रण ब मेरी यादगार घटना इस विषय पर दस बार वाक्य में आपके जीवन की विशेष घटना लिखिए है हूँ जो घटना लखूसु घटना मात्र नमूना रूप है तमारे तमारा जीवन की यादगार घटना लिखवानी है गर्मी की छुट्टियाँ थी मैं अपने गाँव गया हुआ था गाँव के पास नदी थी मेरा बड़ा भाई अच्छा तैरक था मैं भी नदी में तैरना चाहता था लेकिन डरता था मेरा भाई मुझे नदी किनारे ले गया और बातें करने लगा इसी बीच उसने मुझे धक्का दिया और मैं नदी में जा गिरा डूबने के डर से मेरे हाथ पाँव चलने लगे और मैं किनारे तक आ गया भाई ने कहा डरते क्यों हो इसी तरह पानी में हाथ पैर हिलाते रहो डरो मत डूबोगे नहीं डूबने लगोगे तो मैं बचा लूंगा बस फिर क्या था मैं निडर होकर पानी में हाथ पैर हिलाता रहा एवं इधर से उधर और उधर से इधर चक्कर लगाता रहा उसी दिन से मुझे तैरना आ गया बचपन की वह घटना में कभी भूल नहीं सकता प्रश्न नंबर चार रूपरेखा के आधार पर कहानी लिखकर योग्य शीर्षक दीजिए अँ एक वार्ता लखवाक मुदाला मुद्दा मुद्दा ने आधार वार्ता लिखिए दीपू सुबह सुबह शेर करने जा रहा था वह रेल लाइन के किनारे किनारे से जा रहा था लड़के ने देखा कि एक जगह से रेल लाइन उखड़ी हुई है दीपू को पता था रेल लाइन उखड़ी होने के कारण रेल की दुर्घटना आशंका हो सकती है दीपू ने उसे हटाने का प्रयास किया लेकिन वह छोटा होने के कारण अकेले यह सब नहीं कर सकता था दीपू को सामने से रेल आते हुए दिखाई दे रही थी दीपू ने उसी समय दिमाग लगाया उसने लाल रंग की कमीज पहनी हुई थी उसने निर्णय लिया कि दीपू दिमाग लगाकर अपनी लाल कमीज उतार कर लहराने लगा यह देखकर गाड़ी रुक गई गाड़ी के रुकने के बाद दीपू ने सारी बात गार्ड को सारी जानकारी दी इस प्रकार सभी यात्रों की जान बच गई गार्ड ने दीपू की तारीफ की गार्ड ने सारी बात सरकार तक पहुंचाई और दीपू को इस बहादुर के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार प्राप्त हुआ यहाँ से हमें सीख मिलती है हमें जीवन में मुसीबत के समय दिमाग से काम लेना चाहिए और डरना नहीं चाहिए सबकी मदद के लिए हमेशा आगे आना चाहिए त्यार प्रश्न नंबर पाँच निम्नलिखित वाक्यों में से सर्वनाम पहचान कर प्रकार लिखिए अहियाँ से सर्वनाम शोधवानु तेना प्रकार लिखवाना है एक मैं इस देश की शान बढ़ाऊगा अहियाँ मैं ते सर्वनाम है बीजू छ स्वस्थ बच्चे हमारे देश की संपत्ति है अहियाँ हमारे सर्वनाम छे, तुम कब आओगे तुम सर्वनाम छे चार जैसा करोगे वैसा भरोगे तो वैसा सर्वनाम छे पांच वह स्वयं इस संगीत की स्रोत थी अहिया वह ते सर्वनाम है प्रश्न नंबर पांच ब सर्वनाम का योग्य उपयोग करके रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए अह सर्वनाम न उपयोग करी खालिज्ञपुर छ एक यह खालिज गया किताब है यह मेरी किताब है बे सानिया ने खिज्ञा बुलाया है तुम्हें बुलाया है तरण यह तुम्हारा भाई है मैं खालिज्ञा नहीं जानता मैं वह नहीं जानता चार लगता है मेरी खालिज गया बात अच्छी नहीं लगती मेरी यह बात अच्छी नहीं लगती पाँच यह खालिज्ञा किया यह किसने किया आ रीते अपने खालिज गया पूर्ण करीशू त्यारा प्रश्न नंबर पांच का नीचे दिए गए सर्वनामिक शब्दों का उपयोग करके वाक्य बनाइए आप शब्दों उपयोग कर वाक्य बनावा कौन वहाँ कौन खड़ा है वे जो तो जो तुम पढ़ाई लिखाई नहीं करोगे तो फेल हो जाओगे वे वे बड़े ही अच्छे लोग हैं इन्हें इन्हें अच्छे से समझाना होगा स्वयं मैं स्वयं पढ़ाई कर लूँगा આવી રીતે તમે સર્વનામિક શબ્દોનો ઉપયોગ કરી વાક્ય બનાવશો પ્રશ્ન નંબર છ નિમ્નલિખિત પરિચ્છેદ મેં ઉપરયુક્ત સ્થાન પર વિરામ ચિહ્ન લગાકર લીખીએ અહીંયા એક ફકરો આપેલો છે તે ફકરામાં ક્યાંય વિરામચિહ્નનો ઉપયોગ થયેલો દેખાતો નથી તમારે યોગ્ય જગ્યાએ યોગ્ય વિરામ ચિહ્ન મૂકી ફકરો ફરીવાર લખવાનો છે આ રીતે તમે યોગ્ય વિરામ ચિહ્ન મૂકી ફકરો લખી શકો છો વિડીયોને પોઝ કરી ફકરો લખશો ત્યારબાદ प्रश्न नंबर सात अगर आपको देश के प्रधानमंत्री के साक्षात्कार कि इंटरव्यू के लिए भेजा जाए तो आप उनसे कौन कौन से सवाल पूछोगे सोचिए और सवाल यहाँ लिखिए जो तमने प्रधानमंत्री सामे जवा मिले तो तुम केवा प्रश्न पूछो तेनो लिस्ट अहानू हूँ अहलाक प्रश्न पूछू छू छूत तेरी जाते प्रश्न बनावी लखवा है सवाल व्यक्तिगत न होकर राष्ट्र के हित में होने चाहिए सवाल नंबर एक देश में सब संसाधन सुलभ होने पर भी अभी तक हम विकसित राष्ट्रों की श्रेणी में क्यों नहीं आए हैं बीजों सवाल पूछ ही हमारे देश में गरीब और अमीर के बीच की खाई बढ़ती क्यों जा रही है त्रीजों सवाल पूछ ही देश में महंगाई इतनी क्यों बढ़ी हुई है चौथों सवाल पूछी सक विदेशी बैंकों में जमा कालाधन भारत लाने में सरकार में अक्षम क्यों है पाँच किसानों के लिए आप कौन सी नई योजना लाओगे શિક્ષામાં હમારા દેશ અભી તક પીછડા હુવા ક્યો હે આવા બધા પ્રશ્ન પૂછી શકાય યુવાઓ કો રોજગાર દેને કે લી આપી સરકારને કોણસે કદમ ઉઠાએ પાણી કી સમસ્યા કે આપી સરકારને ક્યાં યોજના બનાઈ હૈ ત્યારબાદ પ્રશ્ન નંબર આઠ નિમ્નલિખિત પરિચ્છેદ કા માતૃભાષામાં અનુવાદ કીજીએ અહીંયા એક ફકરો આપેલો છે તે ફકરાનું માતૃભાષા એટલે કે ગુજરાતીમાં અનુવાદ કરવાનો છે આપેલા ફકરાનું ગુજરાતીમાં અનુવાદ કરી શકાય પરીક્ષાની પરંપરા પ્રાચીન સમયથી ચાલી આવે છે તમામ વિડીયો આપણી ચેનલ પર ઉપલબ્ધ છે જે તમને ધોરણ આઠ ના હિન્દીના સ્વધ્ય પોથીના પ્લે લિસ્ટમાંથી મળી જશે પ્લે લિસ્ટની લિંક વિડીયોના ડિસ્ક્રિપ્શનમાં પણ આપી છે ત્યાંથી પણ તમે મેળવી શકો છો થેન્ક યુ દોસ્તો એજ્યુકટેક નો ચેનલ તરફથી વિડીયો નિહાળવા બદલ આપનો આભાર આવા બીજા વિડીયો નિહાળવા માટે અમારી યુટ્યુબ ચેનલ એજ્યુકટેક નો અત્યારે જ સબસ્ક્રાઈબ કરો આભાર દોસ્તો